CRGO ट्रांसफार्मर मैग्नेटिक कोर में मैग्नेटोस्ट्रिक्शन के कारण हमिंग साउंड या गूंज की ध्वनि सुनाई पड़ती है। ट्रांसफार्मर कॉइल के करंट फ्लो में करने से इस कॉइल में करंट फ्लो करने से कोर में वैरिंग मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होगा और इस वैरिंग मैग्नेटिक फील्ड के कारण कोर फैलता और सिकुड़ता है। इस वाइब्रेशन के कारण गूंज की ध्वनि उत्पन्न होती है और यह प्रक्रिया मैग्नेटोस्ट्रिक्शन कहलाती है। इसके आगे एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट बताऊं, उसके पहले आग्रह है कि वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को एंजॉय करें। इस स्थिति से बचने के लिए एक मैग्नेटोस्ट्रिक्शन से बचने के लिए या इस वाइब्रेशन से, हमिंग साउंड से बचने के लिए बहुत हद तक इसका समाधान हो जाता है कि ये कोर का क्लैंप जो है, इसमें फ्लैट वाशर के साथ एक स्प्रिंग वाशर दें और स्प्रिंग वाशर के साथ इसको टाइट किया जाए तो हमिंग साउंड में काफ़ी हद तक कमी हो जाती है और यह सूटेबल हो जाता है पब्लिक प्लेसेस में या रेजिडेंशियल एरिया में या हॉस्पिटल के नज़दीक रखने में। इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू। स्टे सेफ, हैप्पी लर्निंग। प्लीज लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब एंड द वीडियो। थैंक यू वेरी मच।